अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। हेलो। हेलो नमस्ते भैया जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहुत फर्क है, अब इनको थोड़ी खांसी है बस। वो था ना परसों बहुत ज्यादा खांसी जुकाम था और बदन में दर्द हो रहा था और भूख नहीं लग रही थी। अच्छा, क्या दिया? आपने वो बताया था पानी में 4 लौंग, 4 काली मिर्च, 4 किशमिश उबाल के थोड़ा काला नमक मिला के देने को कहा था। कितनी बार दिया? मैंने 3-4 बार लगातार रात को दिया था तो काफी फर्क पड़ गया उससे। बस अब हल्की सी खांसी है। ठीक है, सूखी या बलगम वाली? सूखी खांसी आ रही है ना? सूखी खांसी है भैया जी। ठीक है, बुरियां तो नहीं बना ली थी? हाँ जी। मैंने कहा बुरियां तो नहीं बना ली थी? नहीं मिर्ची, लेकिन मेरे गले में दर्द हो रही है रात से। हाँ, हो गई। सबसे सब भूत वाली कहानियां पर सुन रहे हो आजकल। तो मैं क्या लूँ? आपको गले में दर्द है तो हल्दी और पानी 2-2 चुटकी डालो, 1 गिलास पानी में उबालो। अच्छा। उस पानी से गरारे करो, थोड़ा सिप करके आराम से पियो। ठीक है। और भी कुछ लेना है वीर जी? नहीं, और क्या, पूरे भारत की दवाई आप ही दोगे, किसी और के लिए भी रहने दो। ठीक है वीर जी। तो ये जो खांसी हो रही है तो ये काढ़ा भी दो इनको? इसी काढ़े में दो छोटी इलायची मिला के अच्छा। 2-3 दिन तक लगातार दे देना। ठीक है, तो दिन में काम पे चले जाते हैं तो साथ में बना के दे दूं? हम्म, ठीक है। साथ में बना के दे